हेलो एवरीवन, वेलकम टू ऑल। जैसा कि आप लोग को पता ही होगा कि एनटीपीसी के एग्ज़ाम भी बहुत ही पास आ गए हैं। बस 12 तारीख को होने वाला, 1-2 दिन का और टाइम है। तो मैं लास्ट वीडियो बना रहा हूँ इसके लिए, फर्स्ट और लास्ट वीडियो, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बताएंगे, देखिए क्या नहीं आपको करना है ड्यूरिंग एग्जामिनेशन हॉल, और एग्जामिनेशन हॉल में क्या नहीं करना है आपको और क्या करना है, इस सब बातों को ध्यान देना है, ठीक है। सबसे पहले आपको मैं बता रहा हूँ कि एग्जामिनेशन हॉल में जब भी जाइए तो जाने से पहले अगर आप रूम पे या कहीं से भी हैं तो ऑफलाइन टेस्ट ज़रूर दें। ऑनलाइन टेस्ट बिल्कुल बंद कर दीजिए। देखिए आपसे यही रिक्वेस्ट है कि ऑनलाइन टेस्ट बिल्कुल बंद कर दीजिए। अगर ऑनलाइन टेस्ट देते हैं तो उसमें क्या होगा कि हो सकता है कि आपकी स्पीड डाउन रहे, 13 के नीचे रहे, अंडर 30 रहे। और टेस्ट में ऐसा हो सकता है क्योंकि टेस्ट लोग बहुत हार्ड बनाते हैं, ठीक है। तो उसमें आपकी स्पीड कम हो गई अगर, तो आपका क्या हो जाएगा, डिमोरलाइज हो जाएंगे आप, डिमोरलाइज हो जाएंगे, जिसकी वजह से आपकी स्पीड भी वहाँ पे जाकर अफेक्ट कर सकता है आपके एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो ऑफलाइन टेस्ट दें, ऑनलाइन टेस्ट बिल्कुल ही बंद कर दें, ठीक है। ऑनलाइन टेस्ट बिल्कुल देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब बहुत समय हो गया, 1-2 दिन का टाइम बचा है, ठीक है। तो ऑफलाइन टेस्ट से ज़्यादा लंबा पैराग्राफ लिखिए और न्यूज आर्टिकल का प्रैक्टिस कर लीजिए, न्यूज आर्टिकल, ठीक है, न्यूज आर्टिकल का, ठीक है। और इसके अलावा देखिए, अगर आपके हाथों में प्रैक्टिस करते करते अगर आपके हाथों में पेन है, दर्द है, तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, मूव लगा सकते हैं या कोई पेन किलर ले सकते हैं। इससे आपको क्या होगा कि आपके हाथों का तो दर्द ख़त्म तो होगा ही साथ आपके एग्जामिनेशन हॉल में जैसे ही आप टेस्ट देंगे, आपका स्पीड आपको इंक्रीज हुई देखती हुई मिलेगी, ठीक है। क्योंकि दर्द नहीं रहेगा तो स्पीड जाहिर तौर पर आपका स्पीड बढ़ जाएगा, ठीक है। जैसे आप कर रहे हैं 30 का तो 32 हो जाएगा स्पीड, ठीक है। तो मूव या पेन किलर ज़रूर ले लें एक, ठीक है। इससे आपकी स्पीड क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। इसके अलावा देखिए, प्रैक्टिस करिए एग्ज़ाम से पहले, आप ऑफलाइन प्रैक्टिस करिए ज़्यादा से ज़्यादा। और कुछ लोग कह रहे थे ऐसा कि बहुत ज़्यादा स्पेशल कैरेक्टर आने वाला है, तो ऐसा कुछ नहीं है। जहाँ तक मुझे आइडिया है कि स्पेशल कैरेक्टर ज़्यादा नहीं आने वाला है, ठीक है। बहुत ही कम मात्रा में आएगा तो क्वेश्चन मार्क करके ऐसे ही कुछ स्पेशल कैरेक्टर आएगा, ठीक है। और न्यूज आर्टिकल देखिए आने का आता ही है, न्यूज आर्टिकल का प्रैक्टिस कर लीजिए थोड़ा बहुत, 1-2 दिन का जो टाइम बचा हुआ न्यूज आर्टिकल का प्रैक्टिस कर लीजिए। और न्यूज आर्टिकल, और सबसे पहले एग्जामिनेशन हॉल में जब भी जाएं तो अब सारे की को एक बार यूज कर लीजिए, क्योंकि अगर एक बार किए रहेंगे तो थोड़ा सा प्रैक्टिस बन जाएगी, फ्लो में आ जाएंगे। तो जितने भी की रहेगी सारे को प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि वैसे भी एनटीपीसी ने 2 मिनट का समय दे रखा है आपको वार्म अप के लिए। तो फिर भी आप कर सकते हैं 1 मिनट पहले जाकर, या जैसे भी आप बैठें तो एक बार कीबोर्ड को सारा की को एक बार यूज कर लीजिए, की को यूज कर लीजिए, अपने आप को वार्म अप कर लीजिए, ठीक है। इससे आपको और भी हेल्प मिलेगा एग्जामिनेशन हॉल में, एग्जामिनेशन ड्यूरिंग जब एग्ज़ाम देंगे, टेस्ट देंगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है। इसके अलावा देखिए, आप सबसे इम्पोर्टेंट बातें हैं कि देखिए जब भी जाएँ एग्जामिनेशन हॉल में, किसी भी कैंडिडेट से, किसी भी बच्चे से उसके स्पीड के विषय में डिस्कस ना करिए कि आपकी स्पीड कितनी है, आपकी कितनी है, आपकी कितनी है, फलाना ढिकाना। ऐसे करेंगे तो आपकी समझ लीजिए आप डिमोरलाइज हो जाएंगे। किसी से भी स्पीड डिस्कस न करिए, इतना समझिए कि आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप नहीं कर सकते तो कोई भी नहीं कर सकता, इतना आप कॉन्फिडेंस अपने आप को रखिए, कॉन्फिडेंस को डाउन ना करिएगा। किसी से पूछेंगे तो वो बोलेगा कि नहीं मेरा स्पीड 40 है, कोई बोलेगा 50 है, कोई बोलेगा 60, कोई 100 तक बता देगा अपनी स्पीड। तो क्या हो जाएगा, आपका दिमाग और ज़्यादा वहाँ पे ख़राब हो जाएगा, डिमोरलाइज हो जाएंगे और बिल्कुल, और आपका स्पीड बिल्कुल ही कम हो जाएगी, खासतौर से एग्जामिनेशन में। तो स्पीड्स के विषय में डिस्कस किसी से भी ना करिए, ठीक है। आप जाइए, अब सारे कीबोर्ड को देखिए, 1-2 बार वार्म अप कर लीजिए, सारे कीबोर्ड के सारे की को यूज कर लीजिए, ठीक है। और किसी से भी मतलब स्पीड के विषय में खासतौर से बात करने की ज़रूरत बिल्कुल ही नहीं है, और कॉन्फिडेंस में रहिएगा। और देखिए एक प्रॉब्लम हो सकती है कि कीबोर्ड वाइस जब भी प्रैक्टिस होगा वहाँ पे, या वहाँ पे टेस्ट देंगे तो कीबोर्ड वाइस आएगा, आपको ज़्यादा लगेगा यार सभी लोग करके बैठ चुके हैं, इतनी स्पीड बहुत फास्ट चल रही है, बहुत सारे लोग हैं, तो कहीं ना कहीं से कीबोर्ड के वाइस तो आना ही है। तो आपको वहाँ पे घबराने की बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं है। और इसके लिए देखिए अभी 1-2 दिन का टाइम है, वैसे आप चाहें तो कीबोर्ड वाइस को डाउनलोड करके आप वहाँ पर लगाकर अपने रूम पर या कहीं भी अभी भी प्रैक्टिस कर सकते हैं 1-2 बार। इससे आपको लगेगा कि कीबोर्ड वाइस को उस तरह की चीज़ें पहली बार जो सुनने को मिलता है ना तो घबराहट होती है, तो वैसा चीज़ होने वाला नहीं है। अगर आप एक बार प्रैक्टिस कर लीजिए, 1-2 बार रूम पर कर लीजिए, अभी भी कीबोर्ड वाइस को डाउनलोड करके आप उस समय प्रैक्टिस करिए। इससे आपको कॉन्फिडेंस आपका बहुत ज़्यादा बूस्ट होगा, ठीक है। इसके अलावा
इसको आप ज़रूर करिए, क्योंकि कीबोर्ड वाइज वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग हैं तो बहुत ज़्यादा आने वाला है, तो इससे आप घबराने की ज़रूरत नहीं है, नहीं पैनिक होने की ज़रूरत है। पैनिक हो गए तो बहुत दिक्कत है। कुल मिलाकर यही मैं कहना चाहूँगा लास्ट में कि पैनिक ना होइए, कॉन्फिडेंस बनाए रखिए, ये समझिए कि आप कर सकते हैं, इतने आपको अपने आप को बूस्टअप करिएगा, ठीक है। और ऑफलाइन टेस्ट दीजिए, अभी भी ऑफलाइन टेस्ट दीजिए, ठीक है। अब मुझे लगता है सारा पॉइंट को हमने डिस्कस कर लिया, और लास्ट में यही कहना चाहूँगा आप सभी लोग को बहुत सारा बेस्ट विशेष हमारी तरफ से। आप लोग जाएँ एग्जामिनेशन हॉल में और एग्ज़ाम को अच्छा करके आएँ, ठीक है, और एग्ज़ाम को तोड़ कर आइए, ठीक है। और अपने आप को बूस्टअप रखिए, कॉन्फिडेंस रखिए, आप कर सकते हैं, मुझे पूरा विश्वास है। और एग्ज़ाम देने के बाद ज़रूर कमेंट करिएगा एक बार, ठीक है। तभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच।